आज टीम ने बताया कि कुछ बड़ा सरप्राइज है और ये सब लोग कुछ इंतजार कर रहे हैं, बता रहे कुछ सरप्राइज है। तो देखते हैं क्या सरप्राइज इन लोगों ने मेरे लिए निकाल के रखा है। चलते हैं ऑफिस में। ये क्या हो गया? आपके लिए एक सरप्राइज है आज। आज क्या सरप्राइज? जन्मदिन तो हो गया, 3 दिन हो गए, अब कौन सा सरप्राइज है? सिल्वर बटन। सिल्वर बटन। ये तो 1 महीने से इंतजार कर रहे थे। कहाँ था ये? प्रदीप किधर था ये 1 महीने? वाह, पहली अचीवमेंट, हालांकि 1 लाख की है। अब की बार 1 मिलियन पार। अब की बार 1 मिलियन पार। कोई बात नहीं, हर जिसे कहते हैं पहला प्यार बहुत अच्छा होता है। पहली कमाई, पहला लाख, पहला 1 करोड़ और पहला यूट्यूब का सिल्वर बटन, सबकी खुशी वही होती है, है ना? थैंक यू यूट्यूब, थैंक यू यूट्यूब। ये एक बहुत बढ़िया लेटर भी लिखा है यूट्यूब ने। ये लेटर है, इंग्लिश में है, इसको मैं पढ़ूंगा और थोड़ा सा हिंदी में भी कोशिश करूंगा बताने का क्या है। डू यू रिमेंबर योर फर्स्ट सब्सक्राइबर? क्या आपको याद है आपका पहला सब्सक्राइबर? 100वां सब्सक्राइबर या 1000वां सब्सक्राइबर? चांसेस आर यू डू एंड वी नो दैट यू विल डेफिनेटली रिमेंबर योर 1 लाख सब्सक्राइबर। आपको 1 लाख वाला सब्सक्राइबर तो याद ही रहेगा। योर फैंस मे हैव फाउंड यू while searching YouTube, learned about you through a friend, or maybe you showed up as a recommended video. No matter how they came to your channel, your audience stayed and their numbers increased because of you and the community you built. We are proud to honor your impressive milestone of reaching 1 lakh subscriber with the Silver Creator Award. Congratulations. We know that you have many more stories to share with your community, and we know your fans can't wait for you to amaze them even more with your commitment and creativity. So keep creating, keep building. We can't wait to see you that you do next, and we are here to support you along the way. And who knows when you reach your 1 million subscriber, we may just write to you and ask, do you remember your 1 lakh subscriber? Thank you YouTube. आपकी बार। मिलियन पार, आपकी बार। मिलियन पार।